हेलो भाई, नमस्कार दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त सोनू और आप देख रहे हैं टेक गवर्नमेंट। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं कि अगर आपको जॉब में, नौकरी में दिलचस्प है, नौकरी करना चाहते हैं, तो आपके लिए एक लेटेस्ट ऑफर लेके आया हुआ हूं जो कि वैकेंसी निकली हुई है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं वो कौन सी वैकेंसी निकली हुई है जिसमें आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं, बस जानते हैं। ओके दोस्तों, आपको सरकारी जॉब पे जाना होगा। वहाँ लेटेस्ट जॉब में जब जाएंगे, वहाँ पे देखिए आपको एक रेलवे में फॉर्म निकला हुआ है। रेलवे में अगर आप नौकरी करना चाहते हैं, देखिए रेलवे में जो वैकेंसी है, जिस पद पे वैकेंसी है, उसका नाम है DLW। इस पे जब क्लिक करेंगे उसके बाद आप इंडियन रेलवे DLW पे जाएंगे। ओके, यहाँ आपको पूरा डिटेल आपको मिलेगा। जैसे पोस्ट का नेम है रेलवे DLW वाराणसी, ऑनलाइन फॉर्म 2019, पोस्ट डेट 30 अक्टूबर 2019, यानी कि 30 अक्टूबर से यह वैकेंसी या फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, यह फॉर्म आ गया है। और इसका पूरा फुल जो नाम है DLW का, तो दोस्तों आपको बता दें कि रेलवे डीजल लोकोमोटिव वर्क DLW, यानी कि डीजल लोकोमोटिव वर्क, इसका फुल नाम है। वाराणसी आर इनवाइट टू ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फॉर द रिक्वायरमेंट पोस्ट ऑफ ट्रेड अप्रेंटिस इन वरिस, यानी कि आप ITI अगर किए होंगे तो आपको नौकरी मिलने में आसानी हो सकती है, क्योंकि इसमें ITI ना भी हो तब भी चलता है। देखिए यहाँ लिखा हुआ है। आपको बता दें कि इस इम्पॉर्टेंट डेट बिगिन अक्टूबर में स्टार्ट था, लास्ट डेट इसका जो है 21/11/2019 को हो, इसलिए आप जल्दी ही इस फॉर्म को भर दीजिए। और यह तो है ही, नोटिफिकेशन सुन, एडमिट कार्ड अभी नहीं है। जनरल OBC 100 रुपये लगेगा और SC में 0 रुपये लगता है। आपको पता है, क्योंकि SC में भाई 0 लगेगा, क्योंकि SC होते हैं ना। ओके, इसके बाद देखिए वैकेंसी डिटेल में पोस्ट नेम अप्रेंटिस करना होगा आपको। ITI अगर आपके पास है तो उसमें 300 पोस्ट हैं, टोटल पोस्ट 374 हैं, बगैर ITI के 74 पोस्ट हैं। जिसमें अगर ITI में अगर आपकी भर्ती होगी तो 15 से 24 साल आपकी उम्र मांगी जाएगी, और अगर नॉन ITI है तो 15 से 22 साल। ओके, अगर 10 आपको पास करना है, ज़्यादा कुछ नहीं। इसके बाद ITI है, 10 में 50% मार्क होना चाहिए, क्लास 10th विद मिनिमम 50% मार्क। ओके, बहुत ही कम अगर आपके पास कुछ है क्वालिफाई तब भी आप कर सकते हैं। ओके, ये देखिए इसके बारे में कुल दिया गया है सब कुछ। जनरल का इतना है, फिर कारपेंटर का इतना है, कई वैकेंसियाँ उसमें दी गई हैं। फिटर है, कारपेंटर है, पेंटर है, जनरल है, मैकेनिस्ट है, वेल्डर है, इलेक्ट्रीशियन का है। कितने कितने पोस्ट इसमें दिए गए हैं, सारा डिटेल आप देख सकते हैं। ओके, और नीचे आपको यहाँ अप्लाई करने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं जाके आपको दिखा दे रहा हूँ, डीजल लोकोमोटिव वर्क की ऑफिशियल वेबसाइट। ओके, यहाँ देखिए सब कुछ लिखा हुआ है। तो दोस्तों, अगर आपको नौकरी करना है, नौकरी करने में आप जैसे अपने आप को चाहते हैं कि मैंने ITI की हुई और नौकरी करेंगे, तो नौकरी करने के लिए अप्लाई तो करें, तभी तो नौकरी आपको मिलेगी। तो अप्लाई कर दें भैया, और नौकरी के लिए, इंटरव्यू के लिए, पेपर के लिए जो कुछ भी आएगा तो आगे प्रोसेस होगा। ओके, बस आज की इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि मैंने सोचा कि एक नौकरी आई हुई है, मैं आपको बता दे चलूँ भाई। ओके, नमस्कार।